मैं और तुम्हारे दादा भाई हम दोनों मिलकर नाव लेकर गांव में निकल पड़े। इन कुछ दिनों से लगातार तेज तूफान और बारिश की वजह से हमारे गांव में बाढ़ आ गई है। घर घर पानी भर गया है और पूरा इलाका डूब चुका है। लोग बहुत मुश्किल हालात में जीवन जी रहे हैं। हमने सोचा कि क्यों न इन असहाय लोगों के लिए खाना बनाया जाए, इसलिए हमने नाव पर ही खाना पकाया और गाँव के हर जरूरतमंद लोगों के बीच जाकर खाना बांटा। अगर आपको हमारा यह छोटा सा प्रयास अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और कमेंट करके हमें प्रोत्साहित करें। हैप्पी मिनिएचर स्टोरी हब को फॉलो करें और हमारे साथ जुड़े रहें।